अस्सलाम वालेकुम ब्रदर्स, मैं मोहम्मद शाहरुख कुरैशी। ब्रदर्स मैं आप लोगों को बता रहा था 2012 125 नॉन यूरो उसका रिव्यू कराऊंगा। आज हो गई है रेडी, मैंने आप लोगों को रिव्यू कराता चलो। टैंक साइड कवर्स के हमने तैयार करे थे, आपको पता है यूट्यूब पर हमारी वीडियो बनी है। इंजन इसका बिल्कुल सही था, हमने ये बिल्डिंग करा, खाली कुछ रॉड्स डाली है इसके अंदर। मीटर इसके अंदर वो इसके डाउन मॉडल में लगा है। हेडलाइट इसकी जेन प्लस होंडा की लगाई है, मडगार्ड के जेन प्लस होंडा का। जीनिया भी इसकी जेनिया में लगा के निशानी भी दिखाता चलूँ आपको। K1S है प्लस होंडा। जेनियन रॉकर पिन की निशानी नहीं होती है, डाउन मॉडल में साइड कवर। अच्छा, रॉकर पिन में आपको थोड़ी डिटेल देता चलूँ। रॉकर पिन जो होती है डाउन मॉडल की, उस पर ये चीज़ बिल्कुल मिली हुई होती है, तो ये ना अब यूरो में होगी ना, उसमें ये डॉट भी होगा, बस वो पिन यहाँ तक होगी, इस तरह कट यहाँ तक होंगे, बाकी सब ये प्लेन होगी यहाँ के तरह। ये डाउन मॉडल की ऐसी होती है, यूरो ऐसी होती है, जैसे भी हम आपको बता रहे हैं। अच्छा, चेन कवर देखें आप, बिल्कुल साफ़ सुथरा। फुटरेस बार इसके न्यू लगाए हमने, जब इसके जेनियन है। इंडिकेटर इसके न्यू लगाए, कैरियर में एटलस होंडा का चेन न्यू लगाए हमने इस्तेमाल करा। सीट कवर इसके अंदर हमने ओल्ड मॉडल वाला डाला। बैक लगा हमने थोड़ी खुशबू भी टैब लगाई है। ये पिछले हफ्ते देखें आप, सब जेन्युइन कंडीशन में। टीरिया भी इसकी जेन्युइन है, और डायमंड का इसके अंदर टायर है 6 प्लाई का। अटले होंडा NA का सिलेंसर है। साउंड इसका आपको भी सुनाता हूँ, इस टाइम आपको दिखाता चलो। अटले होंडा NA की स्टैम्प है इसके अंदर, तो जेन्युइन सिलेंसर आया है इसके अंदर, ये सिलेंसर है। चलिए मैं आपको उसका साउंड सुनाता चलता हूँ। आवाज़ इन गाड़ी में होगी, और ये न्यू नहीं है, ब्रांड न्यू समझिए। इंजन की आवाज़ में सुनो, न्यू समझिए। उम्मीद है आप लोगों को साउंड पसंद आया होगा, बाइक भी पसंद आई होगी। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।